Good morning, dear children. I extend a very warm welcome to all of you in this maths video class. I'm sure, children, you all are doing good. You all are happy, healthy, and safe in your homes. You take very good care of yourself. Stay happy, stay healthy, and stay safe, children. Listen to your parents and do follow all the safety precautions. We are doing chapter number 1, children, which is pre-number concepts. This is CHAPTER, chapter 1, and the name of the chapter is pre-number concepts. Pre-number, I hope, children, you can see pre-number concepts, part 1. Okay, this is the chapter. As I have already told you, children, pre means before. ठीक है, pre का मतलब है पहले. तो before we start talking about numbers, हम नंबर स्टार्ट करते हैं उसके पहले के कुछ एक कॉन्सेप्ट हैं विच वी मस्ट नो, जो हमें सबको मालूम होने चाहिए. ठीक है ना, तो इस चैप्टर में वी आर टॉकिंग अबाउट दोज कॉन्सेप्ट ओनली. अभी तक मैंने आपको साइज का कॉन्सेप्ट दिया, कॉन्सेप्ट ऑफ साइज. व्हेन वी हैव टू टेल अबाउट द साइज ऑफ समथिंग, किसी चीज का हमें साइज बताना होता है तो how do we do it, how do we say it, this is very big, this room is very big, this room is very small. ठीक है, ये रूम बहुत बड़ा है या ये रूम बहुत छोटा है. ठीक है, so we use the words big and small when we have to tell about the size of something. Okay, next is when we compare the size of something. जब हम किसी भी टू थिंग्स का, दो चीजों का साइज कंपेयर करते हैं, जब हम उनकी तुलना करते हैं, देन व्हाट डू वी से, वी से बिगर एंड स्मॉलर. ओके, व्हेन वी कंपेयर द साइज ऑफ टू थिंग्स देन वी से बिगर एंड स्मॉलर. दिस रूम इज बिगर देन द अदर रूम, मतलब ये रूम दूसरे रूम से बड़ा है, और दिस रूम इज smaller than the other room. ये रूम दूसरे रूम से छोटा है. So when we compare the size of two things, size two things, we can compare the size of two same things, we can compare the size of two different things also. Bigger and smaller is used when we compare the size of any two things. कोई भी जो चीज होती है, whether it is a person, it is a place, it is anything, any animal, any bird, any tree, or all the things around us, jitne bhi naming words hain, when we compare their size then we use the words bigger and smaller. So bigger and smaller is used when there are only two things, jab two things hain, jab do cheeze hain aur jab hame unka size compare karna hota hai, then we use bigger and smaller. Okay, then bigger of the same size and smaller. ये हमने पढ़ा, इसमें हमने क्या पढ़ा कि कोई भी चीज है तो वन समथिंग इज गिवेन एंड थ्री मोर थिंग्स आर गिवेन. ठीक है, उसमें वन इज बिगर देन द गिवन थिंग, वन इज स्मॉलर देन द गिवन थिंग एंड वन इज ऑफ द सेम साइज. इसका कॉन्सेप्ट है, इसका एम है टू You can identify the things which are of similar size. कोई भी दो चीजें अगर सेम साइज की हैं, एक से साइज की हैं, तो हाउ डू यू आइडेंटिफाई देम, उनको आप कैसे आइडेंटिफाई करते हैं. ठीक है, आइडेंटिफाई मतलब पहचानना. उसके बाद मैंने क्या बताया आपको, आफ्टर दैट आई टोल्ड यू बिगेस्ट एंड स्मॉलेस्ट. वी यूज द वर्ड्स बिगेस्ट एंड स्मॉलेस्ट व्हेन देयर आर मोर देन टू थिंग्स इन अ ग्रुप.
When only two things are there, we use the terms bigger or smaller. ठीक है ना? अगर सिर्फ दो चीजें हैं. If there are more than two things, अगर two से ज्यादा है तो हम क्या यूज करते हैं? Bigger और smaller. Biggest और smallest. Okay? Bigger and smaller is used when only two things are there. Suppose there are five objects may be same or they may be different in a group. So out of those five, when we have to tell which is the biggest and which is the smallest, सबसे बड़ा क्या है और सबसे छोटा क्या है, in that case we use the terms biggest and smallest. तब हम क्या use करते हैं? Biggest और smallest. ठीक है? In that case we use biggest and smallest. Okay? So ये मैंने बता दिया था. Biggest and smallest may be all the things may be same or all the things may be different. ठीक है? Same भी हो सकती है and different भी हो सकती है. Biggest and smallest का concept है. It helps to compare the size of more than three objects. जब two से ज्यादा three है, four है, five है और मे बी मोर देन दैट, जब ज्यादा ऑब्जेक्ट्स होती हैं तो उसमें बताना कि सबसे बड़ा क्या है या सबसे छोटा क्या है. ओके, दैट इज बिगेस्ट एंड स्मॉलेस्ट. सो आई होप चिल्ड्रेन द कॉन्सेप्ट ऑफ बिग एंड स्मॉल इज क्लियर टू यू नाउ. कॉन्सेप्ट ऑफ साइज, साइज का जो कॉन्सेप्ट है वो आपको क्लियर है. नाउ टूडे आई विल स्टार्ट विथ टॉप एंड बॉटम. ओके, आज मैं टॉप एंड बॉटम स्टार्ट करूंगी. ठीक है? So top and bottom, B O T T O M. ठीक है? Top and bottom. I'm sure you have heard these terms. ये terms हमने सुना है. Top मतलब किसी चीज के ऊपर and bottom मतलब किसी चीज के नीचे. ठीक है? ये सबने सुना होगा. As I told you children, this chapter you can say is more of English. इसमें हम English ज्यादा पढ़ रहे हैं. ठीक है? जैसे English में जो हम ये सारे terms जो opposites हैं, top, bottom, top मतलब ऊपर, bottom माने नीचे, big, small, big is बड़ा, small is छोटा, in, out, in means अंदर, out मतलब बाहर. Okay? So these are the terms which we use in English. Opposites हैं सारे ये. ठीक है? And some of these are describing words also, like big and small. ठीक है? English grammar में हम आगे पढ़ेंगे. So today I will be doing top and bottom. Top का मतलब होता है किसी चीज के ऊपर. अभी ऊपर को हम over and under भी बोलते हैं. So top is basically, जैसे ये रूम है, सपोज दिस इज द रूम और देयर इज अ बिल्डिंग, बिल्डिंग में बहुत सारे फ्लोर्स हैं, तो जब जो सबसे ऊपर है, टॉप इज सबसे ऊपर. ठीक है ना? जैसे कहते हैं टॉप पोजीशन. देयर आर 40 चिल्ड्रन इन अ क्लास, फर्स्ट पोजीशन और वी से टॉप पोजीशन, मतलब सबसे ऊपर वाली पोजीशन. टॉप मीन्स सबसे ऊपर, इससे बोलते हैं टॉप फ्लोर. टॉप मतलब सबसे ऊपर. ठीक है ना? आई लिव ऑन द टॉप फ्लोर. देयर इज अ बिल्डिंग, देयर आर 10 फ्लोर्स इन अ बिल्डिंग, आई लिव ऑन द टॉप फ्लोर. टॉप फ्लोर मीन टू सबसे ऊपर है. तो सबसे ऊपर कौन सा फ्लोर होगा? 10 फ्लोर होगा. वी स्टार्ट फ्रॉम 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 एंड 10. आई लिव ऑन द टॉप फ्लोर, दैट मीन्स मैं सबसे ऊपर, टॉप फ्लोर पे हम रहते हैं, मैं टॉप फ्लोर पे रहती हूँ. तो टॉप मीन्स सबसे ऊपर. एंड बॉटम इज ऑपोजिट ऑफ टॉप. बॉटम मीन्स सबसे नीचे. टॉप मीन्स सबसे ऊपर एंड बॉटम मीन्स सबसे नीचे. ओके? टॉप ऑफ द ट्री, द बर्ड इज सिटिंग ऑन द टॉप मोस्ट ब्रांच. मतलब जो कोई ट्री है, ट्री में बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं, तो जो उसकी सबसे ऊपर वाली जो ब्रांच है, जो टॉप मोस्ट ब्रांच है, ठीक है, सबसे ऊपर वाली जो ब्रांच है उस पे एक बर्ड बैठी हुई है. द बर्ड इज सिटिंग ऑन द टॉप मोस्ट ब्रांच, सबसे ऊपर वाली ब्रांच पे बर्ड बैठी है. और देयर इज अ कैट सिटिंग एट द बॉटम ऑफ द ट्री. मतलब बॉटम मीन सबसे नीचे.
टॉप मीन सबसे ऊपर है, बॉटम इज ऑपोजिट ऑफ टॉप, टॉप उसका मतलब है सबसे नीचे. ओके, सो देयर इज अ बर्ड सिटिंग ऑन द टॉप मोस्ट ब्रांच ऑफ द ट्री, देयर इज अ कैट सिटिंग एट द बॉटम. मतलब ट्री की सबसे ऊपर वाली जो ब्रांच है उस पे एक बर्ड बैठी है, और जो सबसे नीचे मतलब जमीन पे, ऑब्वियस सी बात है कि जो सबसे नीचे मतलब जमीन हुई तो वहां पे एक कैट बैठी है. ठीक है, देयर इज अ गर्ल एट द टॉप ऑफ द लैडर एंड देयर इज अ कैट एट द बॉटम ऑफ द लैडर. लैडर माने सीढ़ी, सीढ़ी जो होती है, जो लकड़ी की सीढ़ियां होती हैं, जैसे ऐसे तो सब जगह सीढ़ी बनी रहती है, बहुत जगह जहां स्टेयर्स नहीं बनी हुई है तो वो आपने देखा होगा कि वो वुडन सीढ़ी, वुडन वाली जो लकड़ी की जो सीढ़ी होती है वो यूज करते हैं. जैसे इलेक्ट्रिसिटी का पोल है, ऊपर कोई प्रॉब्लम आ गई है तो वो लकड़ी की सीढ़ी लगा करके चढ़ते हैं ऊपर, उसको कहते हैं लैडर. सो देयर इज अ मैन एट द टॉप एंड देयर इज अ बॉय एट द बॉटम. मतलब टॉप पे एक आदमी है और सबसे नीचे एक लड़का है. ठीक है, देयर इज अ कैट एट द टॉप ऑफ द हाउस, घर के टॉप पे एक कैट है एंड देयर इज अ डॉग एट द बॉटम. ओके, सो टुडे वी विल बी डूइंग टॉप एंड बॉटम. सो व्हाट यू हैव टू डू इज, आई होप चिल्ड्रन टॉप एंड बॉटम इसका कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया. इट गिव द रिलेशनशिप, जो स्पेस वाली जो रिलेशनशिप है ऑफ टू ऑब्जेक्ट्स. दिस लेसन गिव्स द स्पेशल रिलेशनशिप ऑफ टू ऑब्जेक्ट्स. मतलब कोई भी दो चीजें हैं उनकी जो प्लेस है, ठीक है, वो प्लेस हमें बताती है. टॉप मीन्स सबसे ऊपर एंड बॉटम मीन्स सबसे नीचे. ओके, सो टॉप एंड बॉटम. इन दिस एक्सरसाइज यू हैव टू पुट अ टिक ऑन द ऑब्जेक्ट एट द टॉप एंड क्रॉस द ऑब्जेक्ट एट द बॉटम. यू कैन सी पिक्चर्स चिल्ड्रन, दिस इज पेज नंबर 4. ओके, पेज नंबर 4 है. पेज नंबर 4 पे आपको जो टॉप पे जो ऑब्जेक्ट है उस पे टिक लगाना है. दिस एक्सरसाइज इज ऑन पेज नंबर 4. जो टॉप पे ऑब्जेक्ट है उस पे टिक लगाना है, और जो ऑब्जेक्ट एट द बॉटम जो सबसे नीचे है उस पे आपको क्रॉस लगाना है. ओके, सो द एक्सरसाइज इज टिक, दैट इज टिक. टिक आई होप सब पहचानते हो ना, जैसे जब मैं वर्क चेक करती है आपका तो टिक लगाती है. तो टिक द ऑब्जेक्ट ऑन द टॉप एंड क्रॉस, सी आर ओ डबल एस, क्रॉस द ऑब्जेक्ट एट द बॉटम. ठीक है, क्रॉस द ऑब्जेक्ट एट द बॉटम, मतलब जो चीज सबसे नीचे है उस पर क्या करना है, क्रॉस करना है. नाउ इन द फर्स्ट पिक्चर, दिस इज द फर्स्ट पिक्चर, यू कैन सी अ बर्ड. आपको ट्री पे ऊपर में क्या दिख रहा है, एक बर्ड दिख रही है. वी कैन सी अ मंकी, नॉट बर्ड, इट इज अ मंकी आई थिंक, यस मंकी ऑन द टॉप मोस्ट ब्रांच, जो पेड़ की जो सबसे ऊंची हमें ब्रांच दिख रही है. तो वी कैन सी अ मंकी देयर एंड देयर इज अ चाइल्ड एट द बॉटम. देयर इज अ मंकी ऑन द, देयर इज अ मंकी ऑन द टॉप एंड अ बॉय, देयर इज अ मंकी ऑन द टॉप एंड अ बॉय एट द बॉटम. ठीक है, देयर इज अ मंकी ऑन द टॉप एंड अ बॉय एट द बॉटम. इस पिक्चर में हमें क्या दिख रहा है, वी कैन सी अ मंकी ऑन द टॉप एंड अ बॉय एट द बॉटम. सो वेयर विल यू पुट अ टिक, अब टिक कहां लगाओगे, हमें वी हैव टू पुट अ टिक द ऑब्जेक्ट ऑन द टॉप.
जो ऑब्जेक्ट टॉप पे है उस पर हमें टिक लगाना है एंड जो ऑब्जेक्ट बॉटम पे है मतलब जो नीचे है उस पर हमें क्या करना है क्रॉस करना है और जो ऊपर है उस पर हमें क्या करना है टिक लगाना है ठीक है। सो वेयर विल यू पुट द टिक, वी विल पुट द टिक ऑन द मंकी, मंकी पे हम टिक करेंगे बिकॉज मंकी इज ऑन द टॉप एंड वी विल पुट अ क्रॉस एट द बॉय ठीक है। सिंस मंकी इज ऑन द टॉप सो वी विल पुट अ टिक and boy is at the bottom so we will put a cross okay। I will drop this one and then write the second. Now in the second picture, this is the second picture okay। In this picture you can see a lighthouse। Lighthouse kya hota hai, does anybody know? Lighthouse jo hote pehle kya hota tha, jab sea mein शिप चलते जैसे जो समुद्र होता है उसमें शिप चलते हैं पहले जब बहुत पहले एरोप्लेन वगैरह इतना नहीं होता था तो पीपल यूज टू ट्रैवल बाय शिप ठीक है। और तब शिप्स इतने मॉडर्न गैजेट्स शिप में नहीं होते थे, इतनी लाइट्स वगैरह नहीं होती थी तो क्या होता था कि सी में तो कोई अपनी लाइट नहीं है तो रात में अंधेरे में रात में अंधेरा हो जाता था तो लाइट हाउस होते थे। लाइट हाउस बहुत ऊंचे ऊंचे जैसे टावर होते हैं बहुत ऊंचे ऊंचे होते थे और लाइट हाउस में सबसे ऊपर बहुत ब्राइट लाइट रहती थी एंड वो लाइट ऐसे ऐसे घूमती रहती है तो उससे क्या होता है कि सी में बहुत दूर तक उसकी जो रोशनी है उसकी जो लाइट है वो बहुत दूर तक जाती है। इट हेल्प्स जो शिप जो सी में चलते हैं उनको रात को भी देखने में हेल्प करती है। सो ये लाइट हाउस जो है वो सी में जैसे होते हैं सी पोर्ट्स पे होते हैं वहां पे टू गिव लाइट टू द शिप, रात में क्योंकि अंधेरा रहता है तो उनको लाइट देने के लिए। सो हियर यू कैन सी देयर इज अ बर्ड सिटिंग ऑन द टॉप, यहाँ पे आप देख सकते हो कि लाइट हाउस में टॉप पे एक बर्ड बैठी हुई है ओके। सो देयर इज अ बर्ड एट द टॉप, देयर इज अ बर्ड सिटिंग, there is a bird sitting on the top and a सबसे नीचे क्या देख रहे हो, सबसे नीचे at the bottom we can see a squirrel ठीक है and a s u u i double r e l, there is a bird sitting on the top and a squirrel sitting at the bottom ठीक है। सबसे नीचे हमको क्या दिख रही है, एक स्क्विरल। सो सिंस वी हैव टू टेक द ऑब्जेक्ट ऑन द टॉप तो हम किसको टेक करेंगे, वी विल पुट अ टेक ऑन बर्ड बिकॉज बर्ड इज एट द टॉप एंड वी विल पुट अ क्रॉस ऑन स्क्विरल ठीक है। स्क्विरल पे हम क्रॉस करेंगे एंड बर्ड पे हम टिक करेंगे बिकॉज बर्ड इज सिटिंग ऑन टॉप एंड स्क्विरल इज एट द बॉटम ओके। नाउ थर्ड पिक्चर, दिस इज द थर्ड पिक्चर। इन थर्ड पिक्चर व्हाट डू वी सी, वी कैन सी अ हाउस, एक हमें घर दिख रहा है एंड हाउस पे जो रूफ है, रूफ मतलब छत, तो छत पे टॉप पे हमें क्या दिख रही है, वी कैन सी अ कैट, कैट एट द टॉप एंड वी कैन सी अ डॉग एट द बॉटम ठीक है। सो हियर वी कैन सी देयर इज अ कैट ऑन द टॉप the house and a dog at the bottom ठीक है। there is a cat on the top of the house and a dog at the bottom। यहां पे आपको house के top पे cat दिख रही है and bottom पे क्या दिख रहा है, dog okay। सो वेयर डू वी पुट द टिक, कहां टिक लगाएंगे, वी विल पुट अ टिक
on cat, because cat is on the top. Take the object on the top, and where do we put the cross? We put the cross at dog, because dog is at the bottom. Okay. I hope children, this is clear. समझ में आ रहा है सबको? House में सबसे ऊपर जो roof है, house में roof सबसे ऊपर होती है, ठीक है ना? रूफ के ऊपर अगर और भी सेकंड, उसके ऊपर और फर्स्ट फ्लोर है, सेकंड फ्लोर है, लेकिन जितने भी फ्लोर है सबसे ऊपर तो रूफ होगी. सो यहाँ पे वी कैन सी द हाउस, हाउस की रूफ दिख रही है हमें, एंड रूफ के ऊपर हमें क्या दिख रहा है? वी कैन सी अ कैट. एंड सबसे नीचे हमें रूफ पे नीचे क्या दिख रहा है? वी कैन सी अ डॉग. ओके, सो वी विल पुट अ टिक ऑन कैट एंड क्रॉस द डॉग. ओके, नाउ लेट अस see the fourth picture. In the next picture, children, you can see two children on a slide. ये वाली जो picture है, ये I'm sure आप सब बच्चे इसको पहचानते हो. Park में आप जाते हो तो बहुत there are different kinds of swings, अलग अलग तरह के झूले होते हैं. वो आगे पीछे वाला होता है, स्लाइड होता है, राउंड राउंड घूमने वाला होता है, सी सॉ होता है, जो एक साइड में ऊपर जाता है फिर एक पीछे आता है. सो देयर आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्विंग्स इन अ पार्क, ठीक है? सो दिस इज नोन एज स्लाइड. स्लाइड में भी आप क्या करते हो, पीछे जो लैडर होती है उससे आप ऊपर जाते हो, फिर स्लाइड में ऊपर जो सीट होती है वहां पे आप जाके बैठते हो, एंड देन यू स्लाइड, वो स्लांट होता है, एंड उस पर ज़ूम करके स्लाइड करके आप नीचे आते हो. बड़ा मजा आता है स्लाइड करने में, ठीक है? बहुत बार बच्चे बदमाशी भी करते हैं, तो वो स्टेयर से ऊपर नहीं जा करके स्लाइड पे ही, जो दोनों साइड हैंडल होता है पकड़ने के लिए, उसको पकड़ के स्लाइड से ही चढ़ करके ऊपर जाते हैं, देन दे सिट, और फिर वहां से नीचे आते हैं, ठीक है? सो ऑन दिस स्लाइड यू कैन सी देयर इज अ गर्ल ऑन टॉप एंड देयर इज अ बॉय एट द बॉटम. ऊपर से नीचे आते हो, टर्न, बहुत सारे बच्चे होते हैं तो टर्न बाय टर्न जूम जूम वन वन आफ्टर अनदर यू कीप कमिंग डाउन, आप नीचे आते जाते हो. सो वन चाइल्ड इज एट द टॉप, एक सीट पे होता है, एक बच्चा नीचे आ जाता है. जब वो बच्चा नीचे आकर के हट जाता है, देन द चाइल्ड हु इज सिटिंग ऑन द सीट, दैट चाइल्ड कम्स डाउन, एंड इन द मीन टाइम थर्ड बच्चा जो है वो सीट पे पहुंच जाता है. सो ऐसे लाइक वाइज टर्न बाय टर्न सारे बच्चे नीचे आते जाते हैं. So in this picture, there is a girl on the top. There is a girl on the top. There is a girl on the top and a boy at the bottom. ठीक है, इसमें स्लाइड में टॉप पे हमें वी कैन सी अ गर्ल, एक गर्ल है टॉप पे, और बॉटम पे क्या है? बॉटम पे देयर इज अ बॉय. सो देयर इज अ गर्ल ऑन द टॉप, दैट मींस गर्ल एंड बॉय, दीज आर द टू पीपल. यहां पे दो बच्चे हैं, एक टॉप पे है, एक बॉटम में है. टॉप पे कौन है? द गर्ल इज एट द टॉप, यू कैन सी इन द पिक्चर. सिंस माय ड्रॉइंग इज नॉट गुड, मैं हर बार बोलती हूँ, तो दैट इज व्हाई आई हैव रिटन, इसीलिए मैंने लिखा है कि देयर इज अ गर्ल ऑन द टॉप एंड अ बॉय एट द बॉटम. ठीक है, तो टॉप पे जो गर्ल है उस पर क्या करेंगे? वी विल पुट अ टिक, एंड बॉटम पे जो बॉय है वी विल पुट अ क्रॉस. देयर इज अ गर्ल ऑन द टॉप एंड अ बॉय एट द बॉटम. ठीक है, आई होप दिस इज क्लियर ना, समझ में आ गया ना? टॉप मतलब सबसे ऊपर से मतलब है कि जो भी चीज है, लाइक जैसे हमने बिगेस्ट एंड स्मॉलेस्ट किया था, कि आउट ऑफ द गिवन ऑब्जेक्ट्स इन अ ग्रुप, मतलब किसी भी ग्रुप में जो ऑब्जेक्ट्स दी हुई है उसमें सबसे बड़ा या सबसे छोटा क्या है. तो लाइकवाइज हियर कोई बिल्डिंग है, कोई ट्री है, कोई पोल है, ठीक है, एनीथिंग, उसमें टॉप पे क्या है एंड बॉटम पे क्या है. ओके, उसमें टॉप पे क्या है एंड बॉटम पे क्या है, ठीक है ना? नाउ यहां पे फिफ्थ पिक्चर यू कैन सी
1, 2, 3, 4 जो मिट्टी के जो घड़े होते हैं, अर्दन पॉट जो होते हैं जिसमें हम लोग समर्स में पानी रखते हैं, घड़े होते हैं ना मिट्टी के, गर्मियों में घड़े में पानी भर के लोग घरों में अपने रखते हैं। सो अर्दन पॉट यहाँ पे दिख रहा है 1, 2, 3, 4 देर आर फोर पॉट्स। ठीक है, सो आई विल ट्राई टू मेक दिस वन पॉट। उसके नीचे क्या है, सेकंड पॉट। देन उसके नीचे यहाँ पे क्या है, थर्ड पॉट एंड फोर्थ पॉट। ठीक है, एंड सबसे नीचे क्या है, स्टैंड। ऐसे करके स्टैंड, स्टैंड नहीं रहेगा तो पॉट तो सारे गिर जाएंगे। अच्छा, यू कैन नॉट सी ऑल द पॉट्स चिल्ड्रन, सारे तो दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। एनीवे, ठीक है, 1, 2, 3, 4 यू कैन सी फोर पॉट्स। सो इफ यू स्टार्ट काउंटिंग फ्रॉम डाउन, अगर हम नीचे से काउंटिंग करेंगे 1, 2, 3, 4 ठीक है, सो व्हाट डू वी से, वी विल से फर्स्ट पॉट इज एट द बॉटम। इफ यू स्टार्ट काउंटिंग फ्रॉम बिलो 1, 2, 3, 4 सो वी विल से फर्स्ट pot is at the bottom and fourth pot is on the top। ठीक है, अगर हम नीचे से काउंटिंग स्टार्ट करते हैं, इफ यू स्टार्ट काउंटिंग फ्रॉम हियर देन वी विल से फर्स्ट पॉट इज एट द बॉटम एंड फोर्थ पॉट इज एट द टॉप, और वी कैन से फोर्थ टॉप इज एट द टॉप एंड फर्स्ट पॉट इज एट द बॉटम। ओके, this is when we start counting from below 1, 2, 3, 4 if we start counting from here from top, agar hum upar se counting start karte hain to this would be 1, 2, 3 and 4 theek hai, so in that case what do we say, tab hum kya bolenge ki the first top is at the top, the first pot is at the top and the fourth pot is at the bottom। okay, 1, 2, 3, 4 If you start counting from top, then what do we say? We say first pot is on the top and fourth pot is at the bottom. Okay? ठीक है ना? Or we can say fourth pot is at the bottom and first pot is at the top. ठीक है ना? So this is top and bottom. And then in the next picture you can see a ladder, ek seedhi dikhai pad rahi hai, ladder mein sabse upar kya hai, there is a girl on the first ladder, first step jo seedhi hoti hai uske first step pe sabse upar, agar aap upar se niche aa rahe ho, theek hai, so there is a girl on the top and a cat at the bottom of the ladder, there is a girl on the top of the ladder and a cat at the bottom of the ladder. गर्ल है और कैट है, तो टॉप पे क्या है, देयर इज अ गर्ल ऑन द टॉप ऑफ द लैडर, गर्ल कहां पे, सीढ़ी पे सबसे ऊपर, देन वी फर्स्ट स्टेप पे, एंड कैट कहां पे, कैट इज एट द लास्ट स्टेप। सो वेयर डू वी पुट द टिक, वी विल पुट द टिक ऑन गर्ल एंड क्रॉस ऑन कैट। गर्ल कहां पे है, टॉप ऑफ द लैडर, एंड कैट कहां पे है, बॉटम ऑफ द लैडर। ठीक है, सो दिस इज चिल्ड्रन टॉप एंड बॉटम, टॉप मीन्स सबसे ऊपर एंड बॉटम मीन्स सबसे नीचे। ठीक है, क्लियर, कोई भी चीज है, रूम है, कोई भी बिल्डिंग है, उसकी जो रूफ है दैट इज द टॉप एंड जो उसका ग्राउंड है दैट इज द बॉटम, कोई ट्री है तो ट्री की जो सबसे ऊंची वाली ब्रांच है दैट इज द टॉप मोस्ट ब्रांच एंड ग्राउंड इज द बॉटम। कोई भी चीज होगी, इफ वेदर इट इज अ बिल्डिंग, इट इज अ पोल, इट इज
कहीं पे सीढ़ी रखी है, कोई हाउस है, कोई ट्री है। बॉटम क्या होगा? बॉटम तो जमीन होगी ना, जमीन पे तो सारी चीजें खड़ी होंगी, ट्री है, पोल है, हाउस है, बिल्डिंग है, कुछ भी है जमीन पे ही खड़ा होगा। तो टॉप मतलब सबसे ऊपर एंड बॉटम मीन्स जमीन सबसे नीचे। तो आई होप चिल्ड्रन द कॉन्सेप्ट ऑफ टॉप एंड बॉटम इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू, एंड इन केस ऑफ एनी डाउट यू कैन ऑलवेज आस्क मी इन द ऑनलाइन क्लास। ओके, सो दैट इज ऑल फॉर द डे चिल्ड्रन, थैंक यू सो मच।